الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق اور کہہ دیجئے جاء الحق آ گیا الحق حق وزهق الباطل اور چلا گیا باطل ان الباطل بے شک باطل کان زہوقا ہے وہ چلا جانے والا بہت چلا جانے والا مبالغے کا صیغہ ہے اور کہہ دیجئے کہ حق آ گیا اور باطل چلا گیا اسلام آ گیا توحید آ گئی اور باطل چلا گیا یعنی شرک چلا گیا ان الباطل کان زہوقا بے شک باطل کا کام ہی جانا ہے باطل تو بہت زیادہ چلا جانے والا ہے باطل تو کبھی ٹکی نہیں سکتا باطل کا کام ہی جانا ہے حق کا مقابلہ نہیں کر سکتا باطل کبھی بھی جب بھی حق اور باطل کی کشمکش ہوگی لڑائی ہوگی تو باطل کو جانا پڑے گا حق غالب آئے گا چاہے حق کی پیروی کرنے والے لوگ تھوڑے ہوں چاہے حق والوں کے پاس مال تھوڑا ہو چاہے حق والوں کے پاس اقتدار طاقت کم ہو چاہے حق والوں کے پاس عددی تعداد کم ہو چاہے باطل کے ساتھ پوری دنیا ہو چاہے باطل کے پیروکار بہت زیادہ ہوں ان کے پاس مال ہو دولت ہو اقتدار ہو وسائل ہوں حق اور باطل کی کشمکش میں حق کا کام ہی غالب آنا ہے اور باطل کا کام ہی چلے جانا ہے کیوں اس کی وجہ کیا ہے سیدھی سی وجہ ہے کہ حق اللہ کی طرف سے ہے باطل شیطان کی طرف سے ہے تو اللہ اور شیطان میں کس کون غالب آئے گا اللہ غالب آئیں گے کبھی ایسا ہو سکتا ہے شیطان غالب آ جائے کبھی نہیں ہو سکتا یہ نہ دیکھیے کہ حق کے ساتھ کتنے لوگ ہیں ہاں حق کی دلیل ہوتی ہے جس کی دلیل ہے وہی حق ہے جس کے پاس دلیل نہیں ہے وہ حق ہی نہیں ہے حق کی دلیل جب حق کے ساتھ دلیل ہوتی ہے وہ دلیل اتنی مضبوط ہوتی ہے اتنی طاقت رکھتی ہے کہ پوری ایک فوج اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی ایک طرف امام احمد بن حنبل ہے اور ایک طرف ایک عام کوئی حکومت نہیں ہے پوری اسلامی خلافت اور اسلامی خلافت بھی اپنے عروج کے دور کے جب مسلمان دنیا پر غالب تھے انہوں نے امام احمد بن حنبل سے منوانا چاہا کہ قرآن مخلوق ہے غلط چیز منوانی چاہی امام صاحب کے پاس دلائل تھے اکیلے تھے بہت تھوڑے لوگ ان کے حامی تھے زیادہ تر لوگ حکومت کے ڈر سے یا تو ان پہ سختی کر کے ان کا قلعہ کیا جا چکا تھا ان علماء حق کا یا پھر وہ یعنی ڈر کے خاموش بیٹھے ہوئے تھے اب امام صاحب کے پاس حق تھا دلیل تھی اب دلیل کے مقابلے میں پوری فوج ہے ایک طرف پوری حکومت ہے پوری خلافت ہے وہ غلط موقع پہ کھڑی ہے تو نہ مال کام آتا ہے نہ اقتدار کام آتا ہے نہ طاقت کام آتی ہے نہ عددی قوت کام آتی ہے الٹے سیدھے دلائل بھی تھے جو حکومتی
लोग थे वो उन्होंने उल्टे सीधी पटियाँ भी पढ़ा रखी थी, उल्टे सीधे दलाइल भी मुकाबला नहीं कर सकते हक का। तो इमाम साहब का यानी तीन खलीफा, उन्होंने इमाम साहब को दबाने की, सख्ती करने की, मजबूर करने की कोशिश की, लेकिन इमाम साहब बर्दाश्त किया उन्होंने। तो आप देखिए फिर गलबा किसका हुआ, गलबा इमाम साहब के मौक़िफ़ का हुआ। और एक तरफ पूरी पावर है, पूरा इख्तदार है, मालो दौलत है, सब कुछ है, लेकिन देखिए वो दबा नहीं सके। कहते हैं कि इस्लाम को जितना दबाओगे उतना इस्लाम उभरेगा। इस्लाम गालिब होता है, इस्लाम पे कभी कोई और चीज़ गालिब आ नहीं सकती। अल इस्लाम यालू वला युला अलैहि, इस्लाम गालिब आता है, कभी कोई चीज़ इस्लाम पर गालिब नहीं आ सकती, क्योंकि इस्लाम हक होता है। तो हक ने हमेशा गालिब आना ही आना है। वजह क्या है? अल्लाह कहते हैं युरीदून लियुतफिउ नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलो करीहल काफिरून। ये चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह से बुझा दें, अपने मुंह से बुझा दें। बिअफवाहिहिम, अफवाह जमा है फाह की, फू फू कहते हैं, फम फम भी कहते हैं और फूह भी कहते हैं, तो उसकी जमा अफवाह। तो अपने मुंहों से हक को बुझाना चाहते हैं, अपने मुंहों से हक को बुझाना चाहते से क्या मुराद है? अपनी फूंकों से। क्या मतलब? यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हक के मुकाबले जितनी कोशिशें की जाएं, हुकूमतें मुखालिफ आ जाएं हक के, उन कोशिशों की हैसियत ऐसी है जैसे आग के एक बहुत बड़े अलाव के सामने कोई बंदा फूंक मारकर उसको बुझाने की कोशिश करे। जितनी मर्जी कोशिशें कर ली जाएं हक के बिलमुकाबिल, बातिल जितना मर्जी सर चढ़ कर आ जाए, बातिल के पास अफरादी कुव्वत हो, इख्तदार हो, मालो दौलत हो, सब कुछ हो, तो बातिल की तमाम कोशिशों की हैसियत मुंह की फूंक से ज़्यादा नहीं होती। युरीदून लियो तो फिर नूर अल्लाह भी अफवाही, वो अल्लाह के नूर को अपने मुंह से बुझाने की कोशिश करते हैं। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही, अल्लाह ने अपने नूर को पूरा करना ही करना है, अल्लाह ने तय कर रखा है। जब अल्लाह ने एक चीज़ तय कर ली है तो फिर वो चीज़ पूरी होकर रहेगी। वलो करी हल काफिरून, अगरचे काफिर नापसंद करें, उसकी क्या हैसियत है? हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिलहुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहू अला दीनि कुल्ली। अल्लाह वो ज़ात है जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक कर भेजा, दीन हक देकर भेजा, ताकि वो उसको तमाम अदियान पर गालिब कर दे। वलो करी हल मुशरिकून, अगरचे मुशरिक नापसंद क्यों ना करें, रसूल अकेला, दुनियावी उसके पास क्या इख्तदार था, क्या इख्तियार था, क्या माल दौलत थी, कितने साथी थे जब वो रसूल दावत शुरू की, अकेला, हमेशा रसूल अकेला होता। अच्छा, रसूल अकेले, लेकिन अल्लाह ने रसूल को दीन हक के साथ भेजा है, हक के साथ भेजा है, हिदायत के साथ भेजा है, ताकि वो उस दीन हक को, उस इस्लाम को तमाम बातिल अदियान पर गालिब कर दे। रसूल अकेला काम शुरू करता है, साथ ही साथ मिलते जाते हैं, अल्लाह की मदद होती है और हक गालिब हो जाता है। हक का काम ही गालिब होना है, हक मगलूब हो ही नहीं सकता। हाँ, आजमाइश के लिए वक्ती तौर पर ऐसा लग सकता है किसी को कि जी बातिल गालिब आ रहा है, किसी को ऐसा लग सकता है। अगर ये लगे कि बातिल बड़ा सर चढ़ रहा है, बातिल के पीछे तो बड़ी पावर है, बड़ा इख्तदार है, बड़ा मालो दौलत है, बड़े बड़े लोग हैं, बड़ी कोशिशें हैं, अल्लाह कहते हैं लोग इतनी कोशिशें क्यों ना कर लें कि जिस कोशिश से पहाड़ यहाँ से यहाँ, वो कोशिशों से मुंतकिल, अगर वो कहें कि हम इतने तदबीर करने वाले हैं, हम इतने ताकतवर हैं, हम पहाड़ को यहाँ से यहाँ कर लें, अल्लाह कहते हैं तुम पहाड़ को तो यहाँ से यहाँ कर सकते हो, लेकिन हक को तुम मगलूब नहीं कर सकते। वो जितना भी हमें बातिल सर चढ़ता नज़र आएगा, वो असल में उसकी हैसियत ऐसे है जैसे
झाग होता है, जैसे झाग। अब सैलाब आता है, एक नीचे पानी है, एक सैलाब के ऊपर झाग है, खसो खाशाक है, वो दूर से देखें तो बड़ा लगता है जैसे कोई बड़ी ठोस कोई ज़मीन है। समुंदर के ऊपर झाग देख लें, इतना इतनी ज़्यादा झाग नज़र आती है, महसूस होता है जैसे बड़ी वो एक ठोस एक सतह है, एक तय है, कुछ भी नहीं है वो। असल तो नीचे पानी है, वो है असल चीज़। ये अल्लाह ने मिसाल दी है दूसरी सूरह रात में, दो मिसालें दी हैं हक और बातिल की। एक तो ये सैलाब की, और सैलाब के ऊपर जो ये फूला हुआ सा झाग होता है, असल पानी होता है नीचे, वो ऊपर इतनी मोटी सी तय नज़र आ रही होती है, वो कुछ भी नहीं होती। और दूसरी मिसाल अल्लाह देते हैं, सोना चांदी तांबा लोहा वगैरह जब इसको तपाया जाए आग पर खालिस खरे खोटे को अलग करने के लिए, तो जो असल खालिस चीज़ होती है वो नीचे बैठ जाती है, झाग जो है ना बड़ा फूला सा ऊपर आ जाता है। ये बंदा समझता है कि ये बड़ा मजबूत है, ये बड़ी मोटी सी तय है, कुछ भी नहीं होता, वो खोट खोट वो ऊपर आ जाता है। ये हक और बातिल की मिसाल है। अच्छा, ये हाँ, सूरह रात में अल्लाह ताला ने कितनी वजाहत के साथ ये मिसाल पेश की है। अल्लाह फरमाते हैं, अनज़ला मिनस समाई माअन फसालत औदियतुन बिक़दरिहा, सूरह रात आयत नंबर 17। अल्लाह कहते हैं, अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, बारिश हुई, ज़्यादा बारिश हुई, फसालत औदियतुन बिक़दरिहा, तो वादियाँ बह निकली अपनी अपनी वसत के मुताबिक, जितना वादियों के अंदर कैपेसिटी थी उतना उतना पानी आ गया। फ़हतमल सैल ज़बद राबिया, उठा लिया सैलाब ने मोटा सा झाग, ज़बदन झाग राबिया मोटा सा, इसी से रिबा होता है। रिबा भी ऐसी चीज़ को कहते हैं जो देखने में बढ़ती नज़र आए, असल में बढ़ती नहीं है। तो सैलाब ने अपने ऊपर मोटा सा झाग उठा लिया। एक तो ये मिसाल है सैलाब की और झाग की। दूसरी मिसाल, वमिम्मा यूकिदून अलैहि फिन्नारी, और उससे जो वो आग जलाते हैं उसके ऊपर, इब्तिगा हिलियतिन, जेवर तलाश करने के लिए, सोना चांदी खालिस धात को अलग करने के लिए, खरे को खोटे से अलग करने के लिए आग जलाते हैं। एक तो जेवर तलाश करने के लिए, अव मताइन, या कोई और सामान तलाश करने के लिए। तो हिलिया से मुराद सोना चांदी है, और मताइन से मुराद लोहा तांबा दीगर इस तरह की चीज़ें। इन पर आग जलाते हैं खरे खोटे को अलग करने के लिए। अल्लाह फरमाते हैं कि जिस पर वो आग जलाते हैं, ये जेवर तलाश करने के लिए या कोई और सामान तलाश करने के लिए, उसमें भी इस तरह का एक झाग होता है। जिस तरह सैलाब के ऊपर झाग होता है, इस तरह उसके ऊपर भी एक झाग आ जाता है। कदालिक यज़रिबुल्लाहुल हक़्क़ वल बातिल, अल्लाह कहते हैं यह हक़ और बातिल की मिसाल है। इस पानी में और झाग में हक क्या है, पानी, और झाग क्या है, बातिल, जो बड़ी मोटी से तय नज़र आती है। और ये जो सोना चांदी तांबा लोहा वगैरह, इसको खड़ा खोटा अलग करने के लिए, तो ये जो नीचे बैठ जाता है खालिस चीज़, वो नीचे हो जाती है, ऊपर मोटी सी तय झाग की नज़र आती है, तो वो बातिल होता है। अब हर बंदा देखता है, उसको तो ऊपर से झाग नज़र आती है और वो झाग कुछ भी नहीं होती, तो बातिल जो है ना बड़ा सर चढ़ता नज़र आता है। हक दबा दबा नज़र आता है, नीचे नीचे नज़र आता है, लेकिन अल्लाह कहते हैं असल तो हक है, ये झाग तो कुछ भी नहीं है, ये हक और बातिल की मिसाल है। अब फिर अल्लाह क्या कहते हैं, फ़अम्मा ज़बदु फ़यज़हबु जुफ़ाअ, जहाँ तक झाग का मामला है, वो तो कुछ भी नहीं है, वो तो खुश्क होकर उड़ जाएगा। वअम्मा मा यन्फ़अउ नासा फ़यम्कुसु फ़िल अर्ज़, जो चीज़ लोगों को नफ़ा देती है उसको बका हासिल होगी। बका किसको होगी, चलेगा कौन, हक चलेगा। इमाम अहमद बिन हम्बल कहते थे, कुरान अल्लाह का कलाम है, मखलूक नहीं है। इमाम साहब की बात के कायल आज सारी दुनिया है, वो जो तीन हुकूमतें हैं वो इमाम साहब को जबर करने में लगी थी, कुरान मखलूक है, कुरान मखलूक है, मानो मानो मानो, उनके मौक़िफ़ पर आज एक बंदा भी नहीं है जो ये दावा करे कुरान मखलूक है। जो हक है उसको बका हुई। वामा यनफ़ाउ नासे फ़यम कुसुफ़िल अर्ज़, जो जिन लोगों को नफ़ा दे वो ज़मीन में बाकी रहती है, जो बातिल है वो
खुश होकर उड़ जाता है। कदालिक यद्रिबु अल्लाहु अल-अम्साल, ये अल्लाह इस तरह अल्लाह मिसालें पेश करते हैं, अल्लाह मिसालों से समझाते हैं। तो ये हक और बातिल की मिसाल हमेशा ऐसे समझें। तो अल्लाह फरमाते हैं यहाँ कुल जा अल वकुल जा अल हक़, आप कह दीजिए हक आ गया बातिल चला गया। ये आयत कब नाजिल हुई? जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह अल्लाह ने दी मक्का की, और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा में फातिहाना तौर पर दाखिल हुए, आपका सर झुका हुआ था आजी इंकसारी के साथ, 10,000 का लश्कर आपके साथ। फिर आप खाना काबा में आए और खाना काबा अल्लाह के पाक घर को आपने बुतों की पलीदगी से पाक किया, बुतों को गिराते जा रहे हैं और साथ फरमाते जा रहे हैं वकुल जाल हक वज़ाहकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। हक आ गया, तौहीद आ गई, इस्लाम आ गया, बातिल चला गया, शिर्क चला गया। ये खाना काबा, मुक़दस खाना काबा को इन्होंने बुतों की पलीदगी से इन्होंने नापाक कर रखा था। तो अब बातिल चला गया और हक आ गया, और इन्नल बातिल काना ज़हूका एक उसूल बता दिया, बातिल का काम ही जान है। दूसरी आयत में फरमाया قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد, सूरह सबा आयत नंबर 49। ये आयत पढ़ें, इनसे ईमान बड़ा ताज़ा होता है, और इससे यानी हमें पता लगता है कि हक कितना मजबूत होता है, क्योंकि हक के पीछे अल्लाह रब्बुल आलमीन होते हैं, और ये हमारे ईमान का यकीन का हिस्सा होना चाहिए बहैसियत मुसलमान। قل جاء الحق, आप कह दीजिए हक आ गया। वमा युबदी उल बातिलु वमा युईद, क्या मतलब है वमा युबदी उल बातिलु वमा युईद? वमा युबदी उल बातिलु, युबदी का क्या मतलब है और युईद का क्या मतलब है? बातिल तो बातिल को कहते हैं, युबदी बदा युब्दियु, किसी चीज़ का पहली मरतबा आना और युईद का लौट लौट कर आना। तो क्या ज़बरदस्त बात अल्लाह ने फरमाई कि बातिल ना कभी पहले गालिब आया है ना बाद में कभी गालिब आएगा, कभी माजी में भी बातिल गालिब नहीं आया और कभी बातिल गालिब आने का इरादा भी नहीं करेगा। पहले भी हमेशा हक गालिब आता रहा, अभी भी हक गालिब आया है और आइंदा भी हक के गालिब आने का इरादा होता रहेगा, न कभी ऐसा हुआ है न कभी ऐसा होगा कि बातिल गालिब आ जाए। कितने दो टोक अंदाज में अल्लाह ताला बयान फरमा रहे। एक और आयत करीमा देखिए, सूरह अंबिया आयत नंबर 18। अल्लाह ज़मीन व आसमान की तख्लीक का मकसद बयान करते हैं, यानी हमारी ज़िंदगी का मकसद, इंसानों की ज़िंदगी का मकसद क्या है, इंसानों की ज़िंदगी का मकसद हक़ और बातिल की कश्मकश में किसका साथ देना है, ये है हमारी ज़िंदगी का मकसद। ये हक़ और बातिल की कश्मकश ये जारी रहेगी, ये ख़त्म नहीं हो सकती दुनिया में, दुनिया आजमाइश का घर है। ये हक़ और बातिल की कश्मकश होगी तो अल्लाह फरमाते हैं बल नक़्ज़िफ़ु बिलहक़ अला अलबातिली, बल्कि हम फेंकते हैं, क़ज़फ़ यक़्ज़िफ़ु का मतलब फेंकना होता है, इसी से ही किसी पर इल्ज़ाम लगाना, किसी औरत पर, पाक दामन औरत पर इल्ज़ाम लगाना, किसी नेक शख्स पर इल्ज़ाम लगाना गलत, उसको क़ज़फ़ कहते हैं। तो इसका लफ्ज़ी मतलब होता है फेंकना, बल्कि हम फेंकते हैं हक़ को अला अलबातिली बातिल पर, फ़यदमग़ूहु, फ़ैदमाग़ूहु ये दिमाग से है, क्या मतलब है फ़ैदमाग़ूहु? वो उसके दिमाग तक पहुंच जाता है। कौन किसके दिमाग तक पहुंच जाता है? हक बातिल के दिमाग तक पहुंच जाता है। दिमाग तक पहुंच जाता है का क्या मतलब? दिमाग सर के अंदर होता है। क्या मतलब? अल्लाह फरमाते हैं कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन हक को बातिल के सर पर मारते हैं और हक बातिल का सर तोड़कर उसके दिमाग तक पहुँच जाता है। बातिल की शिकस्त और बातिल की लाचारी मुराद है हक के मुकाबले में। हक कितना मजबूत होता है और बातिल कितना कमज़ोर होता है। हम हक को बातिल पर मारते हैं और हक बातिल का सर तोड़कर दिमाग तक पहुंच जाता है, फ़ैज़ा हुआ ज़ाहिक, तो फिर बातिल को जाना पड़ता है। इस आसमानों ज़मीन की तख्लीक के मकसद में से एक मकसद ये भी है, हक और बातिल की कश्मकश में आखिरकार
हक का गलबा होगा। ये और इस किस्म की आयात आपको बहुत मिलेंगी कुरान करीम में। ये मैंने कहा हमारे अकीदे का मसला है, अल्लाह पर ईमान का मसला है। फिर हमें बातिल जो है वो सर चढ़ता क्यों नज़र आता है, फिर हमें बातिल इतना ताकतवर क्यों नज़र आता है। और जो अल्लाह कहते हैं कि हक गालिब आएगा, तो क्या हमेशा हक गालिब होता है? अल्लाह तो कहते हैं हमेशा गालिब होता है, ना कभी माजी में मगलूब हुआ हक ना, और अभी भी जब ये आयत नाजिल हुई सूरह सबा की आयतें पढ़ी मैंने आपके सामने, कुल जाल हक वमा युब्दिउल बातिल वमा युईद, हक गालिब आ गया हाल में, ना पहले कभी बातिल गालिब आया है और ना कभी आइंदा गालिब आएगा, ना कभी मुस्तकबिल में बातिल गालिब आएगा। तो माजी हाल मुस्तकबिल में हक ने ही गालिब आना है। तो हमें बातिल सर चढ़ता नज़र आता है, उसकी फिर क्या तवज्जी करें, उसमें हम क्या कहेंगे? जी अक्सरियत जो है वो बातिल नहीं, हम क्या कहेंगे कि फिर बातिल अब गालिब आया हुआ है। असल में हम कहेंगे कि नतीजे के अतबार से यानी नतीजतन हक गालिब आता है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लंबी जिद्दोजहद की ना, आपको आजमाइशों का सामना करना पड़ा, बड़ी तकलीफें सही, अल्लाह की तरफ से बार बार हौसला मिलता था कि हक मगलूब नहीं होता। उसका मतलब ये नहीं है कि जब भी बातिल और हक की जंग होगी तो हमेशा हक गालिब आएगा हमेशा, नहीं। उसमें कई दफ़ा हक वालों को वक्ती तौर पर नुकसान होता है, कई मरतबा कई दफ़ा आजमाइशों का सामना करना पड़ता है, जंग उहद में मुसलमानों का नुकसान हुआ तो, लेकिन आखिरकार हक गालिब आता है। जिस तरह अल्लाह फरमाते हैं ना, वल्ला आक़िबतु लिल्मुत्तकीन, इंजाम मुत्तकीन का है आखिरकार। आप देखें नबियों की जिद्दोजहद देख लें, लंबे अरसे तक नबी मुश्किलात का शिकार रहते हैं, फिर एक वक्त आता है कि नबियों को गलबा होता है। नबियों को गलबा ना हो, नबियों के पैरोकारों को गलबा हो जाए, वो भी नबियों का गलबा शुमार होता है, क्योंकि उसमें पीछे असल मेहनत नबियों की होती है। आप देखेंगे कई दफ़ा नबी शहीद हो जाते हैं। अब आप कहेंगे क्या नबी मगलूब हो गए? नहीं, आखिरकार नबियों का मिशन कामयाब होता है। दुनिया में आजमाइशें होती हैं, ये जो बातिल हमें नज़र आता है कि बातिल जो है सर चढ़ रहा है, या तो वो असल में वो झाग की तरह होता है। झाग नज़र तो आती है बार बार, लेकिन न उसको बकाया है न उसको हमेशगी है। बातिल ने चले जाना है, हक को बका है, हक को हमेशगी है। हक बात करने वाला एक शख्स होगा, दलील के साथ बात करेगा, अल्लाह की तरफ से बका किसको होगी? हक को बका होगी, दलील की बात को बका होगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अकेले थे, पूरी कौम के सामने तौहीद का आलम बुलंद किया, तो हज़रत इब्राहीम के दलाइल थे वो आज तक हम तक भी पहुँचे हुए। हज़रत इब्राहीम ने जो दलाइल पेश किए कि बुत कुछ नहीं कर सकते, बुतों को तोड़ दिया और बुतों के कंधे पर, बड़े बुत के कंधे पर कुल्हाड़ा रख दिया, और वो जो हज़रत इब्राहीम ने दलाइल दिए ना, उस दौर के कुफार उसका जवाब दे सके, और वो दलाइल अल्लाह ने क़यामत तक के लिए महफूज कर दिए। कुरान आने से पहले भी वो दलाइल पिछली किताबों में भी आते रहे और कुरान में भी मौजूद है, क़यामत तक ये दलाइल, ये इतने ज़बरदस्त दलाइल हैं, दलाइल का तोड़ करना मुमकिन ही नहीं है। हज़रत इब्राहीम अकेले हैं, पूरी कौम उनकी मुखालिफ है, हज़रत इब्राहीम को जलाना चाहते हैं, उनको ख़त्म करना चाहते हैं, तो हज़रत इब्राहीम को वो ख़त्म करने में, शिकस्त देने में नाकाम हो गए। बादशाह के साथ टक्कर हो गई नमरूद के साथ, अल्लाह ने वहाँ भी हज़रत इब्राहीम को सुरखरू किया दलाइल की रोशनी में। हज़रत इब्राहीम ने हिजरत की फिर, तो हज़रत इब्राहीम का मिशन ही आखिरकार कामयाब हुआ, हज़रत इब्राहीम की दावत ही आखिरकार कामयाब हुई, अगरचे बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बड़ी आजमाइशों का सामना करना पड़ा। तो हक आ गया और बातिल चला गया, बातिल का काम ही जाना है। एक आयत करीमा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल लिल्लज़ीना कफरू
सतुग्लबूना व तुहशरूना इला जहन्नम, सूरह आले इमरान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप काफिरों से कह दीजिए अन करीब तुम ही मगलूब होगे यानी दुनिया में, व तुहशरूना इला जहन्नम, तुम ही जहन्नम में इकट्ठे किए जाओगे। वह भी इसल मिहाद, बहुत ही बुरा ठिकाना है। दुनिया में भी शिकस्त तुम्हारा मुकद्दर है और आखरत में जहन्नम तुम्हारा मुकद्दर है। कुफ्फार को खिताब हुआ। सूरह अनफाल में अल्लाह फरमाते हैं इन्नल्लज़ीना कफरू युन्फिकूना अमवालहुम लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह, काफिर लोग अपने माल खर्च करते हैं ताकि अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोकें। फसयुन्फिकूना, अल्लाह कहते हैं वो माल खर्च करते रहेंगे अपना। सुम्मा तकूनु अलैहिम हसरतन, फिर ये माल खर्च करना उनके लिए हसरत बन जाएगा। हसरत बन जाएगा, हमने इतना करोड़ों अरबों खर्च कर दिया, फ़ायदा कोई नहीं हुआ। नतीजे के अतबार से ये माल खर्च करना इनके लिए हसरत बनेगा, दुनिया में भी और आखिरत में तो बनेगा ही बनेगा। सुम्मा युग्लबून, फिर मगलूब भी यही होंगे। माल भी खर्च करेंगे, कोशिशें भी करेंगे, मेहनतें भी करेंगे, ये माल खर्च करना इनके लिए हसरत भी बनेगा और मगलूबियत भी इनका मुकद्दर होगी दुनिया में। वल्लदीन कफरू इला जहन्नम युहशरून, और फिर काफिर लोग जहन्नम में भी इकट्ठे किए जाएंगे, वह आखिरत की सज़ा है। तो ये जो मगलूबियत की बात है, ये दुनिया की बात हो रही है, क्योंकि जन आखरत का जिक्र तो आखिर में हो रहा है। वल्लदीन कफरू इला जहन्नम युहशरून। तो ये इतनी बड़ी, इतना बड़ा हौसला है ये ईमान वालों के लिए और हक की पैरवी करने वालों के लिए। इससे बड़ा हौसला क्या हो सकता है, इससे बड़े अल्लाह के वादे क्या हो सकते हैं। तो हक़ की पैरवी करनी चाहिए, हक़ के पीछे चलना चाहिए, चाहे हक़ के पीछे चलने वाले लोग थोड़े ही क्यों ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला हक़ के साथ होते हैं और अल्लाह ने फिर हक़ को गालिब करना होता है। وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا, और हम नाजिल करते हैं क़ुरान से मा हुआ वो जो शिफा उन शिफा भी है, व रहमतुल लिल मुमिनीन, और रहमत भी है ईमान वालों के लिए। वला यजीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा, और नहीं वो ज़्यादा करता यानी कुरान ज़ालिमीन ज़ालिमों को इल्ला खसारा, मगर खसारे में। अल्लाह कहते हैं हम कुरान की वो आयतें नाजिल करते हैं, कुरान की सारी आयतें ही, जो शिफा उन शिफा भी हैं व रहमतुन, और रहमत भी हैं लिल मुमिनीन, ईमान वालों के लिए। कुरान में शिफा भी है और रहमत भी है। कुरान शिफा है रूहानी इतबार से दिलों के अमराज के लिए, और जिस्मानी इतबार से भी, और जिस्मानी अमराज के लिए भी। कुरान करीम से जिस्मानी शिफा भी हासिल होती है। जैसे वो सरदार, एक उसको सांप ने काट लिया, तो एक सहाबी ने सूरह फातिहा पढ़कर सांप के काटे का इलाज किया, तो अल्लाह के हुक्म से वो ठीक हो गया वो शख्स, सही हदीस में जिक्र है। तो कुरान पढ़ने से जिस्मानी शिफा भी होती है, रूहानी शिफा तो होती ही होती है। या अय्युहन नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफाउन लिमा फिस्सुदूर, ए लोगो तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नसीहत आ चुकी और दिलों की शिफा आ चुकी। तो ये कुरान का असल मौजू तो दिलों की शिफा है, रूहानी गज़ा है, लेकिन सिर्फ रूहानी नहीं है, जिस्मानी भी है। यहाँ तो रूहानी का जिक्र भी नहीं है। तो हम कुरान की वो आयतें नाजिल करते हैं जिनमें शिफा भी है, रूहानी भी, जिस्मानी भी, और रहमतुन, रहमत भी है। कुरान सारा का सारा रहमत है, सरासर रहमत है। कुरान में जो जन्नत के वादे और जन्नत की खबरें, वो सरासर रहमत है। कुरान ने जो जहन्नम की वईद सुनाई, अल्लाह के अजाब से डराया, सख्त तरीन अजाब से डराया, और जहन्नम के हौलनाक अजाब बयान किए, वो सारी आयतें सरासर रहमत हैं। जन्नत की खुशखबरी देना ये भी रहमत है, और जहन्नम से डराना ये भी रहमत है, उससे बड़ी रहमत है। किसी को बुरी चीज़ के बारे में खबरदार कर दिया जाए तो ये बहुत बड़ी रहमत है। इसीलिए अल्लाह ताला सूरह रहमान में जब अल्लाह ताला जन्नत और जन्नत की नियमतें बयान फरमाते हैं, फिर भी फरमाते हैं कभी अला रबी को मातु का ज़िबान, तुम अपने रब की किस किस नेमत का इनकार करोगे। और फिर जब अल्लाह ताला जहन्नम की सज़ाएं बयान करते हैं, तो फिर भी अल्लाह फरमाते हैं कभी अला रबी को मातु का ज़िबान, हादी ही जहन्नम उल्लती युकद्दिबु बिहल मुजरिमून, ये जहन्नम है जिसका मुजरिमीन
मुजरिम इनकार किया करते थे। यतूफ़ूना बैनहा व बैन हमीम आन, कभी वो जहन्नम में जहन्नम की सज़ा भुगतेंगे आग की, और कभी गर्म पानी खोलते हुए पानी की सज़ा भुगतेंगे। फिर अल्लाह फरमाते हैं फ़बी अलाई रब ज़िबान, तुम अपने रब की किस किस नेमत का इनकार करोगे। तो ये नेमत है अल्लाह ताला की, अल्लाह ने जहन्नम से डरा दिया है। ये अल्लाह की नेमत है कि अल्लाह ताला ने गर्म पानी से डरा दिया है, खोलते हुए पानी से। तो कुरान सारा का सारा सरासर रहमत है, शिफा भी है और रहमत भी है। लिल मोमिनीन, ईमान वालों के लिए, यानी कुरान तो पूरी दुनिया के लिए शिफा भी है और रहमत भी है, लेकिन ये शिफा और रहमत हासिल कौन कर पाते हैं? मोमिनीन। ये नतीजे के एतबार से, वरना कुरान में तो हर शख्स के लिए शिफा हो सकती है, हर शख्स के लिए रहमत हो सकती है। जो कुरान को पढ़कर फ़ायदा उठाए, ईमान ले आए, तो कुरान उसके लिए रहमत है, उसको कुरान से शिफा भी हासिल होगी। तो जो यकीन करता है, जो ईमान लाता है, उसको कुरान से फ़ायदा होता है, उसको कुरान से हिदायत मिलती है। अल्लाह ने यह भी फरमाया कि हुदल लिन्नास, ये कुरान सब लोगों के लिए हिदायत है। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नास, रमज़ान के महीने में कुरान नाजिल किया गया जो सब लोगों के लिए हिदायत है। अन्नास में तो काफिर भी आ जाते हैं, ईमान वाले भी आ जाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ फरमाया ज़ालिकल अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबुल ग़ारिब फ़ी हुदल लिल मुत्तकीन, इस किताब में कोई शक नहीं और ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है। तो हुदल लिन्नास यानी इब्तिदान कुरान सबको हिदायत दे सकता है, लेकिन होता क्या है, काफिर फ़ायदा नहीं उठा पाते। कौन फ़ायदा उठा पाते हैं? मोमिन खुशबख्त खुशकिस्मत फ़ायदा उठा पाते हैं। तो यहाँ हुदल मुत्तकीन के नतीजे के अतबार से है, और हुदल लिन्नास ये असल और इब्तिदा के अतबार से। अब वनुनज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिलमुमिनीन, हम कुरान की वो आयतें नाजिल करते हैं जिनमें शिफा भी है और रहमत भी है। किसके लिए है? तो सब के लिए, लेकिन नतीजा क्या है, होता क्या है? ईमान वाले ही फ़ायदा उठा पाते हैं, क्योंकि वही ईमान ला, जो ईमान लाएगा और जो यकीन के साथ कुरान को पढ़ेगा, कुरान से फ़ायदा उठाएगा, उसे फ़ायदा होगा। और जो बाकी हैं, वला यजीद ज़ालिमीन इल्ला खसारा, नहीं ये ज़्यादा करता कौन? कुरान, ज़ालिमों को जो ईमान नहीं रखते कुरान पर, कुरान उनको नहीं ज़्यादा करता इल्ला खसारा, मगर खसारे में। उन्हें कोई नफ़ा नहीं देता, उन्हें कोई शिफा नहीं देता, उन्हें कोई रहमत नहीं उन पर करता, बल्कि उनके खसारे को बढ़ा देता है कुरान। यानी कुरान पढ़कर जो लोग कुरान से हदायत हासिल नहीं करना चाहते, कुरान में इतराज़ात तलाश करना चाहते हैं, कुरान में ऐब तलाश करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को कुरान पढ़कर कोई फ़ायदा नहीं होता, ऐसे लोगों को कुरान पढ़कर गुमराही ही मिलती है। जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, अल्लाह इस कुरान के ज़रिए बहुत से लोगों को गुमराह करते हैं और इस कुरान के ज़रिए बहुत से लोगों को हिदायत देते हैं। गुमराही का जिक्र पहले किया, कुरान से, अल्लाह कुरान से, कुरान की मिसालें, मच्छर की मिसाल, मक्खी की मिसाल, जहन्नम में 19 फरिश्ते मुकर्रर हैं, इस किस्म की चीज़ें। तो कुफ्फार जो हिदायत हासिल करने के लिए कुरान को पढ़ते ही नहीं, वो इतराज़ात करते हैं, उनको कुरान में फिर ये ऐब नज़र आते हैं, तो वो कुरान से गुमराह होते हैं। फिर वया दी भी कसीर, और अल्लाह इस कुरान के ज़रिए बहुत से लोगों को हिदायत देते हैं। तो कुरान में सरासर, पूरे कुरान में बिलुमूम शिफा भी है और रहमत भी है, लेकिन और सब के लिए है, लेकिन नतीजा क्या है, होता क्या है कि ईमान वाले उससे फ़ायदा उठा पाते हैं। बाकी लोग तो फ़ायदा उठाने की बजाय कुरान उनका खसारा बढ़ा देते हैं। जब वो कुरान को पढ़ते हैं, कुरान का इनकार करते हैं, कुरान में ऐब तलाश करते हैं, तो कुरान पढ़ने से उनके खसारे में, उनके नुकसान में, उनकी बीमारी में इजाफ़ा होता है, गुमराही में इजाफ़ा होता है। एक और आयत करीमा में अल्लाह ताला ने इसी हकीकत को इस तरह वाज़े किया, इससे पता लगता है कि ये कुरान में और ये इन चीज़ों में शिफा है, रहमत है, लेकिन ये रहमत, इसका ताल्लुक यकीन और ईमान के साथ है। ईमान और यकीन के बग़ैर ये रहमत और ये फ़ायदा नहीं होता कुरान का। सूरह फुस्सिलत, जिसको सूरह हामिम सजदा भी कहते हैं, आयत नंबर 44 में अल्लाह फरमाते हैं कुरान के बारे में, वलो जालना हो कुरआनन आजमी, इन कुरान की बात हो रही है। तो
अल्लाह फरमाते हैं कुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफा, कह दीजिए कि ये यानी कुरान लिल्लज़ीना आमनू ईमान वालों के लिए हुदन हिदायत भी है व शिफा और शिफा भी है। यहाँ भी वही बात है, कुरान है तो सब के लिए हिदायत और शिफा अपने असल और इब्तिदा के एतबार से, लेकिन नतीजा क्या है, ईमान वाले ही हिदायत और शिफा हासिल कर पाते हैं, बाकी लोग नहीं हासिल कर पाते। वल्लदीन ला युमिनून फी आदानिहिम वक्र, जो लोग ईमान नहीं लाते उनके कानों पर तो बोझ है, वो कानों से कुरान को सुनते ही नहीं जिस तरह सुनना चाहिए। जब वो कानों से कुरान को सुनते ही नहीं, जब वो दिल से कुरान पे गौर नहीं करते, पर्दा आ जाता है दरमियान में, तो फिर क्या होता है, वहू अलैहिम अमा, फिर कुरान उनके लिए हिदायत का बाइस बनने की बजाय कुरान उनके लिए अंधापन का बाइस बनता है। वहू कुरान अलैहिम उनके ऊपर अमा अंधा है, अंधापन है, कुरान से उनको बसीरत मिलने की बजाय कुरान से उनके अंधेपन में इजाफा होता है। तो कुरान में हिदायत भी है, रहमत भी है, शिफा भी है, हर चीज़ है, लेकिन इसका फ़ायदा ईमान रखने वालों को, यकीन रखने वालों को होता है। कभी कुरान पर ईमान रख के देखिए, यकीन रख के देखिए, फिर देखिए कुरान की तासीर कितनी ज़्यादा है। और जो यकीन नहीं रखता तो उसको फ़ायदा क्या होना कुरान से, कुरान से उसके कुफर में, उसके निफाक में और उसकी बीमारियों में और उसकी दुश्मनी में इजाफा होता है। وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ, और जब हम इनाम करते हैं इंसान पर, أَعْرَضَ तो वो एराज़ कर लेता है, मुंह मोड़ लेता है, وَنَأَى بِجَانِبِهِ और वो झुक जाता है अपने एक जानिब, अपनी एक साइड पे। وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا, और जब छूता है उसको शर तो वो मायूस हो जाता है। अल्लाह ताला इंसान की आम फितरत बयान कर रहे हैं कि आम तौर पर क्या होता है कि जब हम इंसान पर इनाम करते हैं, अब अल्लाह की तरफ से इनाम होता है, होना क्या चाहिए, होना ये चाहिए कि इंसान शुक्रगुजार हो अल्लाह ताला का। अल्लाह का जितना इनाम इंसान पे होता जाए, इंसान अल्लाह के सामने उतना झुकता जाए, इंसान अल्लाह के उतने अहकाम मानता जाए और इंसान अल्लाह का उतना शुक्रिया अदा करता जाए, अल्लाह का शुक्र गुज़ार बने। लेकिन होता क्या है, आम तौर पर होता यह है कि जब अल्लाह के इनाम आते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं, तो इंसान मुँह मोड़ने वाला और अपने पहलू के बल झुकने वाला, पहलू के बल झुकने से मुराद तकब्बुर है, तकब्बुर से किनाया है, वना आ भी जानी भी, और वो झुक जाता है अपने पहलू के बल एक साइड पे, तो ये किनारा, ये किनाया है तकब्बुर से। यानी जितना हम इंसान पर इनाम करते हैं उतना इंसान के अंदर तकब्बुर आ जाता है, इंसान समझता है कि मुझ पर तो ये इनाम मेरी सलाहियतों से हुआ है, मैं तो बड़े ही काम का बंदा हूँ। जैसे कारून पर इनाम किसने किया, अल्लाह ने, कारून ने कहा कि नहीं ये तो मैंने चीज़ें अपनी सलाहियत से अपने इल्म से हासिल की हैं, उसने ये गौर नहीं किया कि मैं मखलूक किसकी हूँ, अल्लाह की मखलूक हूँ और मुझे सारी सलाहियतें अल्लाह ने दी हैं और अल्लाह की दी हुई सलाहियतों से, अल्लाह के दिए हुए जहन से मैंने ये चीज़ें कमाई हैं तो अल्लाह ने दी। लेकिन उसने कहा कि قال انما اوتيته على علم عندي, ये सारा माल दौलत, ये सारी नेमतें ज़ाहिरी, ये मुझे मेरे इल्म और मेरी सलाहियतों की वजह से मिली है। अल्लाह कहते हैं कि उसे नहीं मालूम कि उससे ज़्यादा सलाहियतों वाले लोग दुनिया में मौजूद थे, वो तबाह व बर्बाद हो गया। अवलम यालम अन अल्लाह कद अहलक मिन क़ब्लिही मिन अल-क़ुरून मन हुवा अशद्दु मिन्हु क़ुव्वतन व अक्सरु जमा, क्या उसने नहीं जाना कि अल्लाह ने इससे पहले ऐसी कौमों को भी हिलाक कर दिया जो इससे ज़्यादा ताकतवर थे और इससे ज़्यादा वसाइल और माल दौलत रखते थे, अल्लाह ने उन्हें भी हिलाक कर दी। तो इंसान का काम ये जब अल्लाह का इनाम हो
तो इंसान को शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह का, अल्लाह के सामने आजीज़ हो जाना चाहिए। जब इंसान ये करता है तो अल्लाह नेमतों को बढ़ा देते हैं। वही इस्तअज़ना रब्बुकुम लाइन शकरतुम लाअज़ीदन्नकुम, जब तुम्हारे रब ने ऐलान किया कि जब तुम अलबत्ता अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें ज़रूर ज़्यादा दूंगा, तो शुक्र अदा करने से, वो ज़बान से शुक्र हो, अमल से शुक्र हो, अमल अमल के शुक्र का मतलब अल्लाह के अहकामात को मानना, तौहीद, इबादत, अल्लाह के शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। जब इंसान ज़बान से शुक्र अदा करता है, अमल से शुक्र अदा करता है, तो फिर अल्लाह नेमतों को बढ़ा देते हैं। और अगर जब इंसान आम तौर पे जो इंसानी रवैया है, जब इंसान तकब्बुर शुरू कर देता है, तो ये नाशुक्री अल्लाह के अज़ाब का इंसान को मुस्तहिक बना देती है। वला इन कफर तुम इन अज़ाबी लशदीद, अगर तुम नाशुक्री करोगे तो फिर मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है। और जब हम इनाम करते हैं इंसान पर, तो वो मुंह मोड़ लेता है, वरना आबी जानिबी, वो झुक जाता है अपने साइड पर। सूरह आलक में फरमाया, कल्ला इनल इंसान ला यतगा अर रआहु इस्तग़ना, हरगिज़ नहीं, बेशक इंसान अलबत्ता सरकशी करता है, कब, जब वो अपने आप को गनी पाता है। जितना अल्लाह की नेमतें होती हैं, ख़ुद ब खुद तो गनी नहीं होता, अल्लाह की नेमतों से गनी होता है। जब अल्लाह की नेमतें बढ़ जाती हैं तो इंसान ज़्यादा सरकश हो जाता है। सूरह आल इमरान, सूरह बकरा में तीसरे पारे में अल्लाह फरमाते हैं, अलम तरा इल्लज़ी हाज्जा इब्राहीम फ़ी रब्बिही अन आताहुल्लाहु मुल्क, क्या आपने देखा उस शख्स को जिसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उनके रब के बारे में झगड़ा किया। नमरूद ने हज़रत इब्राहीम से रुबूबियत के बारे में झगड़ा किया, उसने कहा मैं रब हूँ। हज़रत इब्राहीम कहते थे कि अल्लाह रब है, उसने कहा मैं रब हूँ। और क्यों झगड़ा किया इतना बड़ा झगड़ा रुबूबियत में? अल्लाह कहते हैं इसलिए कि अल्लाह ने उसे बादशाहत दी थी, अनाताहुल्लाहुल मुल्क, अल्लाह ने इतना बड़ा इनाम दिया था, उसने उतना ही बड़ा झगड़ा बना लिया, रब होने का दावा कर दिया। फिरौन, फिरौन ने कहा मैं सबसे बड़ा रब हूँ, अना रब्बुकुमुल आला, वजह क्या थी? अल्लाह ने नेमतें ज़्यादा दे रखी थी। तो ये इंसान का मिजाज। और दूसरी तरफ वइदा मस्तहु शर्रु काना यऊसा, और जब छूता है उसे शर तो वो मायूस हो जाता है। जब तकलीफ़ आती है, मुसीबत आती है, बीमारी आती है अपने अमाल की वजह से, तो इंसान मायूस हो जाता है। हालांकि होना क्या चाहिए कि जब मुसीबत आए तो इंसान मायूस होने की बजाय अल्लाह की तरफ रुजू करे, या गौर करे कि मुझ पर ये मुसीबत क्यों आई है, अल्लाह ने ठोकर लगाई है, अल्लाह मुझे अपने से करीब करना चाहते हैं, वो मायूस हो जाता है, मायूसी कुफर है। तो इनाम में तकब्बुर और मुसीबत में मायूसी, दोनों ही गलत रवैये। होना क्या चाहिए कि अल्लाह की तरफ से इनाम हो, नेमत मिले तो शुक्र, और अगर अल्लाह की तरफ से मुसीबत आए, आजमाइश आए, तो सब्र, सब्र, हौसला, अल्लाह पे तवक्कुल, अल्लाह की तरफ रुजू। कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलती, कह दीजिए हर शख्स अमल करता है, अला शाकिलती ही, अपने हालात के मुताबिक, अपने तबीयत के मुताबिक। फ़रब्बुकुम अलमु बिमन हुवा अहदा सबीला, तो तुम्हारा रब ज़्यादा जानता है उसके बारे में जो ज़्यादा हदायत याफ्ता है रस्ते के एतबार से। हर शख्स अपने हालात के मुताबिक अमल करता है, अपने मिजाज के मुताबिक अमल करता है, लेकिन सही अमल किसका है? सही अमल उसी का है, सीधी सी बात है, जो शरीयत के मुताबिक है। एक बंदा कहता है नहीं नहीं मेरा तो मिजाज इस तरह का है, फ़लाँ चीज़ तो मुश्किल है, फ़लाँ चीज़ तो आसान है। अल्लाह कहते हैं अल्लाह को ज़्यादा पता है कि ज़्यादा सही रास्ता कौन सा है, ज़्यादा सही चीज़ कौन सी है, गलत चीज़ कौन सी है, ये अल्लाह को पता है। और अल्लाह ने चीज़ें बताई हैं हमें, कैसे बताई हैं? अपनी शरीयत से, किताब व सुन्नत में अल्लाह ने हमें ये चीज़ें बताई हैं। तो जो चीज़ अल्लाह ने किताब व सुन्नत में बता दी वही हक है, वो हमारे मिजाज के मुताबिक है कि हमारे मिजाज के ख़िलाफ़ है। अल्लाह कहते हैं कि इंसान को सब्र करना चाहिए, इंसान को कंट्रोल करना चाहिए। कि बंदा कहे जी मेरा तो मिजाज ही बड़ा तेज़ है, मुझे तो जल्दी गुस्सा आ जाता है, मैं कैसे सब्र करूँ? ये ठीक है, तो अपने मिजाज के मुताबिक कर, अल्लाह को बेहतर पता है ज़्यादा सही रास्ता क्या है। जब अल्लाह ने गुस्से को कंट्रोल करने का कहा तो करना है, ये फिर उसमें बात नहीं आएगी मेरा तो मिजाज ये है, मुझे तो जल्दी गुस्सा आ जाता है, फ़लाँ को तो गुस्सा लेट आता है, मेरे तो हालात ये हैं, मेरे तो हालात ये हैं।
अल्लाह को ज़्यादा पता है कि ज़्यादा सीधा रास्ता, हदायत वाला रास्ता कौन सा है। तो हमें अपने मिजाज को, अपने हालात को बहाना नहीं बनाना चाहिए, हमें उनको कंट्रोल करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिदायत, अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीयत के मुताबिक चलना चाहिए, जिसमें हर किस्म की खैर। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।